कल का वाक़ा है कि श्रीनगर से एक जुंगा आ रहा था जो कि कोकरनाग से सिंथन टॉप की तरफ छात्रों की तरफ आ रहा था, जिसमें 4 लोग सवार थे। एक इम्तियाज़ अहमद, दाऊद और उसके साथ 2 और साथी उनके छात्रों के मगर मैदान के शामिल थे। और जिस वक़्त वो वहाँ नीचे कोकरनाग से ऊपर आए और सिंथन टॉप के नज़दीक पहुँचे तो काफ़ी बर्फ़बारी होने की वजह से वो जुंगा फंस गया। तो कोई सूरत न रही, काफ़ी बर्फ़ 5 फुट के करीब बर्फ़ जमा हो गई। तो वो गाड़ी से नीचे उतर कर पैदल नीचे वापस कोकरनाग की तरफ जाने लगे। जहाँ तक कि 23 और 24 के लिए एडवाइजरी जारी हुई थी कि पहाड़ी इलाकों में बर्फ़बारी का ज़बरदस्त बर्फ़बारी का इम्कान है। तो मैं जानना चाहता हूँ सरकार से कि कोकरनाग से क्यों उनको छोड़ा गया किश्तवाड़ के लिए, जब 2-3 जगह पहुँचते हैं, कोकरनाग, अनंतनाग, ये गडोल और वायलू में पुलिस कोटी का चेक पोस्ट वगैरह है, उनको क्यों छोड़ा गया? ये तो गलती है उन लोगों की जिन्होंने उनको छोड़ा। तो उसके साथ साथ सिंथन टॉप में जो कि 11,700 के करीब हाइट पे है, उस हाइट पे आपको मालूम है कि बहुत ज़बरदस्त बर्फ़बारी हुई। बर्फ़बारी की वजह से वो जुंगा फंसा। और उसके साथ साथ जब उनमें से 2 की जान वहीं पे रहमतयाक हुई और 2 बच गए। सुबह 4 बजे पुलिस आर्मी वगैरह ने उनको रेस्क्यू ऑपरेशन करके निकाला। 2 की लाशें वहीं पे मिली और 2 को जिंदा ये जो अनंतनाग हॉस्पिटल में कोकरनाग में उनको दाखिल किया गया है, जिनकी हालत अभी लगभग ठीक ही है। और 2 नौजवान थे, एक इम्तियाज़ अहमद और दाऊद मजीद जो टटपट का रहने वाला और इम्तियाज़ कुशाल का रहने वाला, इन दोनों की जान दुनियाई फ़ानी से चल बसी। अल्लाह ताला उनको गिरी के रहमत करे। तो ये गवर्नमेंट की इसमें ज़बरदस्त गलती है। मगर जहाँ तक रेस्क्यू ऑपरेशन है, मैं उनको मुबारकबादी पेश करूँगा कि जिन्होंने वहाँ की पुलिस ने, वहाँ की आर्मी ने उन दोनों की जानें बचाई। और मैं अब गवर्नमेंट से यही गुजारिश करूँगा कि वो लाशें बाहर श्रीनगर से छात्रों पहुँचाई जाएँ और जो बीमार हैं उनका सही इलाज मुआवजा किया जाए। और साथ में इनको जो रिलीफ जो है उसको 10-10 लाख रुपया दिया जाना चाहिए। बहुत गरीब हैं, छोटे छोटे बच्चे उनके घरों में हैं। लिहाजा ये मेरी और बाकी लोगों से मेरी इस्तदा है, और सरकार एडमिनिस्ट्रेशन किश्तवाड़ से और एडमिनिस्ट्रेशन अनंतनाग कोकरनाग से भी गुजारिश है कि ये रास्ता टोटली बंद किया जाए, क्योंकि गवर्नमेंट का इस रास्ते में बर्फ़ उठाने का कोई इंतजाम नहीं है। NHIDCL जो काफ़ी दावा कर रही थी कि हम 12 महीने रास्ता खुला रखेंगे, ना इनके पास वहाँ कटर है, ना इनके पास वहाँ डोज़र है। अगर ये इंतजाम होते